સુરતના ભટારમાં સસ્તા અનાજની દુકાનમાં અનાજ સગેવગે કરાયો હોવાના આક્ષેપ સાથે છેતરપિંડીની ફરિયાદ સામે આવી છે સુરતના ભટાર વિસ્તારમાં આવેલ સસ્તા અનાજની દુકાનના સંચાલક દ્વારા ગરીબોના અનાજને સગે કરાઈ થાય આચરાઈ છે લાભાર્થીના ફિંગરપ્રિન્ટનો દુરુપયોગ કરી ખોટી રીતે અનાજની કૂપન કાઢી અઠાવીસ હજારનું અનાજ સગે વગે કરાયું હતું જે મામલે પોલીસે ઈશ્વરચંદ્ર રામચંદ્ર મૌર્ય મુકેશ જગદીશ બોરીવાલ અને કેતન મુકેશ બોરીવાલ સામે ફરિયાદ નોંધી છે आरोपीઓએ લોકોને મળવા પાત્રા ઘઉં ચોખા તેલ અને ખાંડ બારોબાર વેચી નાખ્યા હતા. મામલતદાર શ્રી મજૂરાની ફરિયાદ કે આધાર પર સુરત સિટી સાયબર ક્રાઈમ પોલીસ સ્ટેશનમાં ગુનો દાખલ किया गया जिसमें आईपीसी की सेक्शन 409 424 67 468 471 120 बी आईटी एक्ट की सेक्शन 66 और आवश्यक चीज़ वस्तु धारा 1955 की कलम सात के अनुसंधान पर गुना दाखिल करके सूरज सिटी साइबर क्राइम सेल ने एक तपास हाथ धरी है जिसमें प्राथमिक तपास में ये जानने को मिला है कि सरकार की जो स्कीम है एन है नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के अनुसंधान पर जो व्याजबी भाव की जो शॉप होती है वहाँ पे जो कार्ड धारक होते रेशन कार्ड धारक उनकी फिंगरप्रिंट का गलत उपयोग करके अपने अंगत ला आर्थिक लाभ के पा पाने के लिए सूरत के जो दुकान के परवानेदार हैं वो ईश्वरचंद्र रामचंद्र मौर्य तथा उनके तोलाड मुकेश भाई जगदीश भाई बोरीवाल और कंप्यूटर ऑपरेटर केतन मुकेश भाई बोरीवाल ने पूर्व आयोजित कावतरा रच के जो अलग अलग रेशन कार्ड धारक है, थे उनके नॉलेज के बिना उनका फिंगरप्रिंट का यूज़ करके या उनको जो अनाज मिलने वाला होता है उससे कम दिया गया था या फिर उनकी प्रेजेंस के एब्सेंस में ही उनकी फिंगरप्रिंट यूज़ करके उनका अनाज इश्यू करवाया गया था वैसा कुल गहूँ चोखा खांड मिठू चना तुवेरदार के कुल ट्वेंटी एट थाउजेंड सत्रह रुपीज का सरकार सी के साथ फ्रॉड किया गया है जिस अनुसंधान पे सूरत सिटी साइबर क्राइम सेल हाल तपास हाथ धर रही है और ये जो पूरा फ्रॉड है उसमें अन्य भी कोई व्यक्ति होगा तो उनको भी तुरंत से तुरंत तुरं आइडेंटिफाई करके सूरत सिटी साइबर क्राइम से लिए जो पूरा फ्रॉड है उसको डिटेक्ट करने की कोशिश करें अभी लोग कितने लोग से हैं प्राथमिक दृष्टि से हम देखेंगे तो उनके रिपोर्ट के अनुसंधान पे कुल ट्वेंटी एट थाउजेंड सत्रह रुपीज़ का फ्रॉड उन्होंने अलग अलग लोगों के साथ किया है सर कोई आरोपी पकड़ा तो गया नहीं हाल तपास चालू हो सर ऊपर और कितनी करें। आ, हाल प्राथमिक दृष्टि से कोई अन्य उनका आ, जो गुनाह इतिहास मिला नहीं सर ये लैपटॉप है क्या है जो अभी मुद्दा क्या क्या है वो जो वहाँ से जो फ़ोन मोबाइल और जो लैपटॉप तो जो शॉप से लिया गया था उसको अभी हाल तपास चालू है उसके अंदर क्या डेटा है वो भी हम आइडेंटिफाई करेंगे और ये नवंबर दिसंबर के सिवा भी अन्य महीनों में भी अगर ऐसा कुछ फ्रॉड उन्होंने किया होगा तो वो भी हम ये डिजिटल एविडेंस में प्राप्त करके अलग अलग तपास करके और भी फ्रॉड होगा तो उनको भी हम बाहर लाने की कोशिश हाल जो एक मामलेदार मजूरा की फरियाद के आधार पर सूरज सिटी साइबर क्राइम सेल हाल तपास हाथ धर रही है